आज मैं आपको बताने जा रही हूँ पुराने से पुरानी खांसी। जिनको भी खांसी बहुत जल्दी हो जाती है या फिर बहुत होने के बाद बहुत लंबा टाइम तक रहती है या फिर गला खराब बहुत जल्दी हो जाता है, ये गले से और खांसी से रिलेटिव कोई भी बीमारी है तो इसके लिए एक ऐसा इलाज है जो बहुत आसान है और जिससे पुराने से पुरानी खांसी, पुराने से पुराना जिनका भी गला खराब बहुत आसानी से आयुर्वेदिक तरीके से हम उसे ठीक कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं इसे करना क्या है। तो कुछ लोग इसके लिए मैंने देखा है कि कुछ लोग चाय में अदरक डालकर, तुलसी डालकर लेते हैं तो उससे उनका गला जो होता है वो ड्राई रहने लग जाता है। और अगर ये कहें कि गीली खांसी आ रही है तो उनको सूखी खांसी शुरू हो जाती है। तो इन सब से आजादी पाने के लिए, पुराने से पुरानी खांसी से छुटकारा पाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? इसके लिए हमें चाहिए, जब हम चाय बना रहे हैं तो चाय जो है अभी उसको छानना नहीं है। तो आपको चाय जब इसके अंदर बिना छाने ही जब अभी अपने बना रहे हैं तो उसमें हल्की सी काली मिर्च डाल दें। जब वो बन रही है तो एक कप में 1/4 स्पून जो होता है, टीस्पून, 1/4 टीस्पून से थोड़ा कम काली मिर्च अगर आप ऐड करते हैं तो जिनको भी खांसी है, चाहे वो ड्राई है चाहे कैसी भी है, वो ठीक हो जाएगी। क्योंकि गले को स्मूथ करने में ये नहीं है कि ये बहुत तीखी होती है तो चाय का टेस्ट चेंज कर देगी, ऐसा कुछ नहीं होता। जिनको भी बहुत पुरानी खांसी है, दवाई ले लेकर थक चुके हैं, तो उनको अपनी चाय में काली मिर्च पाउडर 1/4 चम्मच ऐड करना चाहिए। उसके बाद उन्होंने अपनी चाय को छान लेना है। तो उसके बाद क्या करना है, चाय को छानने के बाद जिनको भी आती है खांसी में बलगम आती है, वो तो अकेली चाय में काली मिर्च को ऐड करके पी लें। काली मिर्च डाली, अपनी चाय को छाना और पी लीजिए जिनको भी बलगम वाली खांसी आती है। और जिनको है ड्राई खांसी यानी सूखी खांसी है तो उनको क्या करना है, काली मिर्च तो डालनी है, उसके साथ साथ उन्होंने क्या करना है, उनको ऑलिव ऑयल, घी यूज नहीं करना, गाय का घी, देसी घी, कोई भी घी यूज नहीं करना। उन्होंने ऑलिव ऑयल या कनोला ऑयल आता है वो लेना है 1 चम्मच और उसको पैन में हल्का सा गर्म करते हैं तो वो गर्म हो जाता है 1 सेकंड में। उसके बाद इस छनी हुई चाय को उसमें डाल लेना है और उसके बाद अपने कप में डाल लेना है। अगर ऐसा करके आप सुबह और शाम चाय पीते हैं तो जिनको भी ड्राई खांसी है वो 100% ठीक हो जाएगी। जिनको भी ड्राई खांसी है वो उसके बाद ऑलिव ऑयल या कनोला ऑयल का उसको चाय को तड़का लगाकर ही पिए। और जिनको बलगम वाली खांसी आती है वो अकेली काली मिर्च डालकर पिए। ऐसा पीने से उनको गले की प्रॉब्लम्स, जो बार बार खांसी आती है, वो दूर हो जाएगी। अगर आप इसी वीडियो को पंजाबी में सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पंजाबी में लिंक दिया गया है, वहां जाकर आप इसे पंजाबी में भी सुन सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज अपने कमेंट्स के द्वारा जरूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ उसे शेयर करें। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशन, उसके अपडेट्स आपको मिलते रहें। मिलते हैं एक और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, ऑलवेज बी हैप्पी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ओके, बाय।